Hello, assalamu alaikum to all of the students. Today I am going to deliver my lecture for class 11 students, and I am starting from states of matter. This is a unit in your 11th class. So states of matter, and in this unit particularly we have to study about the gaseous state. So now first let us go for the basics about the gaseous state. You have studied it from your 11th class, states of matter. You know that there are three states of matter. We have a solid, we have a liquid, we have a gas, and all are different, having different physical characteristics. So let us study a little bit about the gaseous state and then go for the important gaseous laws. So first, what is a gaseous state? So main agar pehla point kahunga, main kahunga it is the least ordered state of matter. So, अगर हम देखेंगे सॉलिड लिक्विड एंड गैसेस में, गैसेस स्टेट एक ऐसी स्टेट है इन द थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर विच इज द लीस्ट ऑर्डर्ड, इट इज द हाईली, हम ऐसे भी कह सकते हैं इट इज द हाईली डिसऑर्डर्ड स्टेट ऑफ द मैटर, या हम ऐसे कहेंगे इट इज द लीस्ट ऑर्डर्ड स्टेट ऑफ द मैटर. मीन्स दैट अगर हम गैस किसी कंटेनर में लेंगे, वहां पे जो ये मॉलिक्यूल्स होते हैं दे आर रैंडमली मूविंग इन ऑल पॉसिबल डायरेक्शंस एट हाई स्पीड्स. ठीक है, so when they are moving randomly in all possible directions, what we can say that what we can say about their order, we say that this is a highly disordered state of the matter. Now why they are highly disordered, theek hai na, why this state is highly disordered state of the matter, because yahan pe jo ye constituent particles hote hai, particularly mainly yahan pe molecules hote hai, jo ye molecules hote hai inki jo thermal energy hoti hai, थर्मल एनर्जी. ठीक है, थर्मल एनर्जी इज एक्चुअली द मॉलिक्यूलर काइनेटिक एनर्जी दैट अलाउज मॉलिक्यूल्स टू कोलाइड एंड गेट डिसऑर्डर, एंड दैट मोशन बिकॉज एंड दैट मोशन अचीव्ड बाय द मॉलिक्यूल्स बिकॉज ऑफ दिस थर्मल एनर्जी, दैट मोशन इज नोन एज थर्मल मोशन. ठीक है, एंड दैट थर्मल मोशन और दैट थर्मल एनर्जी इज actually measures the average kinetic energy of the molecules of a gas. So agar hum kahenge thermal energy kya hai, aap kahoge thermal energy wo energy hai, theek hai na, jo wo molecular kinetic energy hai jiski wajah se molecules collide hote hain ek dusre ke sath aur us fir disordered state achieve karte hain, aur जो मोशन उस टाइम पे मॉलिक्यूल्स को होगी बिकॉज ऑफ दिस थर्मल एनर्जी, इसको हम थर्मल मोशन कहते हैं. क्लियर, और जो ये थर्मल एनर्जी है ये मेजर करती है एक्चुअली एवरेज काइनेटिक एनर्जी ऑफ द मॉलिक्यूल्स ऑफ ए पर्टिकुलर गैस. ठीक है, उसकी एवरेज काइनेटिक एनर्जी कितनी है वो डिसाइड करती है कि ये थर्मल एनर्जी कितनी है. थर्मल एनर्जी ज्यादा होगी तो एवरेज काइनेटिक एनर्जी ऑफ द मॉलिक्यूल्स ऑफ ए गैस विल बी हायर. ठीक है, लेटर ऑन हम इसको स्टडी करेंगे काइनेटिक गैस इक्वेशन में. तो पहला पॉइंट, इट इज द लीस्ट ऑर्डर्ड स्टेट ऑफ द मैटर. दूसरा पॉइंट, यहाँ पे जो इनकी थर्मल एनर्जी होती है वो काफी ज्यादा होती है. किससे ज्यादा होती है? देन द इंटर मॉलिक्यूलर फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन, जो इनके दरमियान इंटर मॉलिक्यूलर फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन एग्जिस्ट होती है उससे ज्यादा स्ट्रांगर होती है, उससे ज्यादा वैल्यू थर्मल एनर्जी का होता है. तो जब थर्मल एनर्जी ज्यादा होगी तो इनकी मोशन ज्यादा होगी, और जब ये मोशन इनकी ज्यादा होगी तो मॉलिक्यूल्स विल गेट हाईली डिसऑर्डर्ड एंड स्टेट will achieve the most disordered state in the system. Okay, so that would be our second point. So what would be our second point in the state of matter? In this state of matter, the disordering force due to thermal agitation, yeah, thermal energy is greater than the interparticulate, yeah, cohesive bhi keh sakte, cohesive forces of attraction between the particles of a gas.
So in this state of matter, the ordering force due to thermal agitation is greater than the interparticulate forces of attraction between the particles of a gas. Yeah? Already हमने in this forces of attraction between the particles of a gas. तो यहाँ पे जो ये disordering यानी ये thermal energy होती है, this thermal energy is greater than the interparticulate forces of attraction. सर हम यहाँ पे इंटरमोलिकुलर फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन लिख सकते हैं ठीक है. इंटरपार्टिकुलेट मैंने पर्टिकुलरली क्यों लिखा, इंटरपार्टिकुलेट फोर्सेज ऑफ द अट्रैक्शन, देयर इज अ रीजन फॉर दैट. क्योंकि अगर हम देखेंगे जो भी गैस होता है, इस गैस में जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स होते हैं वो मेनली होते हैं मॉलिक्यूल्स. क्लियर? बट देयर इज एन एक्सेप्शन टू दिस. वी हैव गैसेस वेयर द कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स आर द होल एटम्स, दोज आर नॉट मॉलिक्यूल्स. And that exception is noble gases. जो ये noble gases है, यहाँ पे जो constituent particles है वो whole atoms होते हैं, पूरे के पूरे atoms, न कि molecules. जैसे कि helium, it does not exist as a molecule but exists as an atom in the helium. If we are taking the sample of a helium gas, if we are taking a sample of helium gas, it will be having helium atoms. So in the gaseous state, the constituent particles will be atoms or molecules. Mainly they are molecules, but there is an exception to them also. They may be whole atoms, as in case of the noble gases. That is why I wrote here the interparticulate forces of the attraction. Otherwise, I can write the intermolecular forces of attraction, because mainly the gases, in gases, the constituent particles are the molecules. So, इस तरह से भी आपको question पूछा जाएगा कि, let us suppose आपको question पूछा जाएगा, so in the gaseous state, the constituent particles are, आपको ये मिलेगा यहाँ पे molecules, B मिलेगा आयंस, C मिलेगा एटम्स, D मिलेगा, let us suppose none of the above. Keep it in mind. So, मगर mainly अगर हम देखेंगे, mainly कौन होते हैं constituent particles? Molecules. Then answer will be molecules. लेकिन अगर एक अगर मैं यहां पे ये D option rule out करूंगा और उसके बदले में लिखूंगा both A and C, then answer will not be molecules. It will be both A and C. So that is why always I am telling you, whenever you have to solve the question, when you have to solve the multiple choice question in NEET and JEE exams or any other competitive exams, go for all the four options. Look for all the four options because they will be very close. Clear? So, yahan pe in the state of matter, the disordering force due to the thermal agitation is greater than the interparticulate ya cohesive forces of attraction between the particles of a gas. Particles यहाँ पे क्या हो सकते हैं, एटम्स और मॉलिक्यूल्स. क्लियर? सो दिस इज व्हाट आई कैन से, दिस वुड बी द जस्टिफिकेशन के व्हाई इट इज द लीस्ट ऑर्डर्ड स्टेट ऑफ द मैटर. नाउ वी कैन गो फॉर इट इज फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स, मीन्स गैसियस स्टेट के फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स, फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स of gaseous state. ठीक है, पढ़ा है आपने, थोड़ा बहुत मैं रिकैप्चुलेट करूंगा यहां पे, जल्दी जल्दी हम फोकस करेंगे इस पे. तो पहला पॉइंट है, जो गैसेस होते हैं इनका ना तो डेफिनेट शेप होती है ना तो डेफिनेट वॉल्यूम होती है. ठीक है, ना इनका डेफिनेट शेप होता है ना इनका डेफिनेट वॉल्यूम होता है. दे आर टेकिंग द शेप एंड वॉल्यूम ऑफ अ कंटेनर. जिस कंटेनर में हम इसको रखेंगे, दे आर टेकिंग द शेप ऑफ दैट कंटेनर and they are taking the volume of that container. क्योंकि जो ये gases, अगर ये हमारा container है, यहां से हम इसको gas fill करेंगे, अगर थोड़ा बहुत ही gas मैंने यहाँ पे डाला तो it is filling the whole container. Means that gases have a tendency to fill completely the whole container. So that means जो यहाँ पे volume of the gas होगा वो होगा the volume of the container. और number second, अगर मैं shape कहूंगा, what will be the shape of the gas, जो अगर ये elliptical है, अगर ये oval shaped ये container है, तो the shape of the gas also will be oval shaped. So that means इनकी अपनी कोई shape ही नहीं होती है, इनका अपना कोई volume ही नहीं होता है, बल्कि they are taking the volume and the shape of a container. So that will be our first point. Huh? Neither definite shape nor definite volume. Fill is there. Container completely
and hence assume the shape achieve the shape and volume of a container. ठीक है. नंबर सेकंड पॉइंट अगर हम जाएंगे वो टॉक अबाउट द कंप्रेसिबिलिटी. कंप्रेसिबिलिटी मीन्स द रिडक्शन इन द वॉल्यूम व्हेन अ फोर्स इज अप्लाइड ऑन अ गैस. ठीक है. सो अगर हम गैसेस की बात करेंगे तो ये हाईली कंप्रेसिबल है, ये काफी ज्यादा कंप्रेसिबल है. इनको हम फोर्स अप्लाई करते हैं एंड इट गेट श्रिंक टू अ स्मॉलर वॉल्यूम. व्हाई इट इज सो, बिकॉज जो ये गैस मॉलिक्यूल्स अब बढ़ते आ रहे हैं इनके दरमियान बहुत ज्यादा स्पेस होती है, जिसकी वजह से जब हम इन पे फोर्स अप्लाई करते हैं तो व्हाट इज हैपनिंग, दे कम क्लोजर एंड विद द रिजल्ट द गैस कैन बी कंप्रेस. ठीक है. सो दिस वुड बी अवर सेकंड पॉइंट, दे आर हाईली कंप्रेसिबल. अगर हम कहेंगे यहां पे क्या होता है कंप्रेसिबिलिटी, कंप्रेसिबिलिटी ऑफ अ गैस रेफर्स टू द श्रिंकिंग और डिक्रीज श्रिंकिंग और रिडक्शन in the volume of a gas, या यहां पे shrinking or reduction in the volume of a gas when force is applied on it. So compressibility of a gas measures the shrinking or reduction in the volume of a gas when force is applied on it. अगर हम ज्यादा फोर्स अगर हमने फोर्स अप्लाई किया एंड इट इज गेटिंग मोर कंप्रेसर इट इज वॉल्यूम, इफ वी आर हैविंग टू गैसेस एंड वी आर अप्लाइंग द सेम फोर्स एफ ऑन द टू गैसेस, बट दिस गेट्स रिड्यूस्ड टू अ ग्रेटर एक्सटेंट एंड दिस गेट्स रिड्यूस्ड टू अ स्मॉलर एक्सटेंट. तो अगर हम कहेंगे इसकी कंप्रेसिबिलिटी, इस गैस की कंप्रेसिबिलिटी ज्यादा है या इसकी ज्यादा है, तो हम कहेंगे दिस इज हैविंग द हायर कंप्रेसिबिलिटी. सो हायर कंप्रेसिबिलिटी मीन्स दैट इफ वी आर अप्लाइंग अ लिटिल बिट ऑफ फोर्स on the gas and it gets its volume is reduced to a greater extent, we call that gas is having higher compressibility. Density ke bare mein agar hum baat karenge, they have low densities, inki density bahut hi kam hoti hai compared to solids and liquids. Kyunki aapko pata hai density jo hai barabar hai mass per unit volume. So smaller mass in the larger volume means density is low. So they are having low density. So that would be our third point. इसी तरह अगर हम fourth point पे जाएंगे तो अगर हम बताएंगे प्रेशर, गैसेज एक्सर्ट प्रेशर. ठीक है. तो पहला पॉइंट है कि गैस जो है ये फिल करता है यूनिफॉर्मली द होल कंटेनर एंड विद रिजल्ट जितना प्रेशर है यहां पे अप्लाई करेगा क्योंकि यूनिफॉर्मली फिल होता है उतना ही यहां पर भी करेगा यहां पर भी. सो इट इज अप्लाइंग प्रेशर इन यूनिफॉर्मली इन ऑल डायरेक्शन. So pressure is exerted equally in all directions because the gas is filling the container wholly, completely. It is filling the container completely. So when we are speaking about the pressure of a gas is uniform in all directions. Clear? So yahan pe main likhunga, since the pressure of a gas, gas fills the container uniformly and hence exert pressure in all directions. इसीलिए ये exert pressure करता है in all directions. ठीक है. इसके बाद ये जो pressure है ये किस वजह से होता है gas में पता है आपको, क्योंकि जो ये गैस मॉलिक्यूल्स है ये कोलाइड करते रहते हैं विद द वॉल्स ऑफ द कंटेनर. ठीक है. जो ये वॉल है कंटेनर का इसके साथ ये टकराते रहते हैं. ठीक है ना, कोलाइड होते रहते हैं एंड बिकॉज ऑफ दिस कोलिजन दे आर अप्लाइंग फोर्स पर यूनिट एरिया ऑफ द वॉल ऑफ द कंटेनर. सो दैट फोर्स पर यूनिट एरिया इज एक्चुअली द प्रेशर बिकॉज प्रेशर इज फोर्स पर यूनिट एरिया. सो दिस गैस इज एक्सर्ट प्रेशर बिकॉज ऑफ विच द एक्सर्ट प्रेशर
we know that they exert pressure in all directions, but that they exert pressure because of the collision of these molecules with the walls of the container. Okay, na? Gases exert pressure because of the collision of the molecules with the walls of the container. One more point about the gaseous state is that जो ये गैसेस होते हैं ये मिक्स होते हैं यूनिफॉर्मली. ठीक है, मीन्स दैट अगर हमने यहाँ पे एक गैस लिया, ठीक है, तो यहाँ पे दूसरा गैस लिया, ए गैस यहाँ पे, बी गैस यहाँ पे, हमने स्टॉप कॉक रखा है, तो ये स्टॉप कॉक मैंने खोल दिया, तो व्हाट विल हैपन, दिस गैसेस विल मिक्स अप, बी मॉलिक्यूल्स विल गो टू द ए मॉलिक्यूल्स विल गो टू द बी एंड दे विल फॉर्म ए यूनिफॉर्म they will form a homogeneous mixture, means they are uniformly getting mixed up. ठीक है, तो ये इनकी सबसे बड़ी प्रॉपर्टी है गैसेस की compared to the solids and liquids. अगर आप solids की बात करेंगे, they may form a homogeneous mixture at times, but mainly they may not form the homogeneous. They can form a heterogeneous mixture. Liquids की बात है, they may form a homogeneous mixture or they may form a heterogeneous mixture. For example, you have oil and you have water, you are mixing them, will it form a homogeneous mixture? Never. But when we are combining the gases, when we are mixing the gases, they will always result in the formation of a homogeneous mixture. Okay, so main likhunga gases mix uniformly and hence form homogeneous mixtures. Clear? एंड लास्ट वन, चलो बहुत सारे है, वन मोर कहूंगा मैं. तो डिफ्यूजन की रेट, वही बात यहाँ पे, तो डिफ्यूजन हमें आगे चलना है, ग्राम्स लॉ डिफ्यूजन में वहां पे हमें पढ़ना है. तो डिफ्यूजन मीन इज दैट इफ यू हैव दिस गैस, इट विल बी हायर, दिस गैस विल बी हैविंग द हाई कंसेंट्रेशन ऑफ ए मॉलिक्यूल्स ऑफ द गैस, दिस गैस विल बी द हायर कंसेंट्रेशन ऑफ द बी मॉलिक्यूल्स ऑफ अ गैस. व्हेन दिस स्टॉप कॉक इज ओपनर, द मॉलिक्यूल्स ऑफ द गैस फ्रॉम दिस ए विल मूव टू द B and the molecules of the B will move to the gas A. So gases move from their higher concentration to their lower concentration, and that process is known as diffusion. So it will remain till the concentration on both the sides will become equal. Clear? So this is the seventh point. So इनके जो diffusion rate है, इनके सब gases is very much higher. Though liquids may undergo diffusion also, but rate of diffusion here in case of a gaseous state is higher. The rate of diffusion is higher than other states of matter. We have to go for the measurable properties of a gas. Measurable properties of a gas. जब हम measurable properties of a gas कहते हैं, हम कहते हैं measurable का मतलब है वो properties जो हम measure करते हैं किसी भी gas. ठीक है, तो जो ये measurable properties है, we have four types of measurable properties. And ठीक है, कौन कौन से है वो? एक है mass, दूसरा है volume, तीसरा है pressure and चौथा है temperature. So these are the four measurable properties of a gas. जब भी हम कोई गैस लेंगे, मैक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टी है गैस, जब भी हम गैस लेंगे, इसका एक कुछ ना कुछ मास होगा, इसका वॉल्यूम होगा, इसका प्रेशर होगा, इसका टेम्परेचर होगा, और ये हम मेजर करते हैं, इसलिए इनको हम कहते हैं मेजरेबल प्रॉपर्टीज ऑफ अ गैस. ठीक है, तो ये जो ये मेजरेबल प्रॉपर्टीज है, दीज मेजरेबल प्रॉपर्टीज आर हैविंग ए डेफिनेट वैल्यू फॉर ए पर्टिकुलर गैस. ठीक है, so when they are having a definite value, that means they are representing a particular state of the gas. Is the particular value of these measurable properties will give a particular state to this gas. Okay, if we are changing temperature or pressure, the state of the gas will change. Okay, na automatically iska, agar maine temperature change kiya, volume change hoga, pressure change hoga, so with the result what is happening with the
system will achieve a new state. Clear? So means that these measurable properties of a gas are having a definite value, and that will give a definite state to the gas. Clear? So let us take one by one, little bit in the bare mein information hasil karni hai. वो क्या है, लेट अस गो फॉर द मास. क्लियर? सो अगर मैं मास की बात करूंगा, सो व्हेन एवर वी आर स्पीकिंग अबाउट द मास इन अ गैस, सो व्हेन वी आर डीलिंग विद द केमिकल्स, वी आर टेकिंग द अमाउंट ऑफ द सब्सटेंस इन मोल्स एज रिकमेंडेड बाय द IUPAC. ठीक है? सो मीन्स यहां पे अगर हम मोल्स की बात करेंगे, तो ये नंबर ऑफ मोल्स जो है किसके बराबर होता है, पढ़ा है हमने, बेसिक कंसेप्ट ऑफ केमिस्ट्री पहला ही यूनिट है. सो दैट इज इक्वल टू द मास ऑफ द सब्सटेंस इन ग्राम्स डिवाइडेड बाय मोलर मास ऑफ द सब्सटेंस. अब गैस लिख सकते हैं, मैंने जनरल में लिया, आप लिख सकते हैं मास ऑफ द गैस इन ग्राम्स डिवाइडेड बाय मोलर मास ऑफ द गैस, दैट विल गिव अस द नंबर ऑफ द मोल्स. तो इस तरह से हम नंबर ऑफ मोल्स हासिल कर सकते हैं. मैं इसको लिख सकता हूँ एम इज द नंबर ऑफ मोल्स, एम इज द मास ऑफ द गैस डिवाइडेड बाय एम कैपिटल एम, दैट इज द मोलर मास. ठीक है? यू कैन फाइंड आउट. लेट अस सपोज मैं एग्जाम्पल के थ्रू आपको अंडरस्टैंड कर रहा हूँ यहाँ पे. लेट अस सपोज यू हैव अ कार्बन डाइऑक्साइड. ठीक है? कार्बन डाइऑक्साइड मैंने लिया, एंड लेट अस सपोज मैंने इसके 11 ग्राम्स ली. ठीक है? अब मुझे बताना है कि जो ये 11 ग्राम्स है, हाउ मेनी ऑफ does 11 grams of carbon dioxide represent? 11 moles, this 11 grams of carbon dioxide कितने moles represent करता है? तो मैं लिखूंगा n number of moles, हमें मालूम करना है, is equal to mass of carbon dioxide कितना दिया गया है, 11. ठीक है? divided by तो molecular mass, molar mass means, ठीक है ना, molar mass of the substance, the molecular, that is the molecular mass per mole of the substance. मॉलिकुलर मास पर मोल ऑफ द सब्सटेंस इज द मोलर मास. तो अगर मैं कहूंगा व्हाट इज द मोलर मास ऑफ दिस कार्बन डाइऑक्साइड, इट विल बी 12 प्लस 2 इंटू 16, इट विल बी 12 इन प्लस 32, इट विल बी इक्वल टू 44. क्लियर? सो मैं यहां पे लिखूंगा 44. क्लियर? सो इसका है ग्राम यूनिट, इसका है ग्राम पर मोल. ठीक है? ग्राम ग्राम कैंसिल, ये ऊपर जाएगा मोल, तो ये बन जाएगा मोल्स में. 11 वन्स 11 फोर्स, 4 वन्स 4 1s 4, 4 2s 8, 4 5 is 20. So it will be 0.25 mole ऊपर जाएगा, 0.25 mole. So अगर मैं यहाँ पे कहूंगा 11 grams of carbon dioxide represents 0.25 moles of carbon dioxide. Clear? So that way we can find out the number of the moles of a gas, of a particular gas, or a particular substance. The only thing is we should know the mass of the substance. ठीक है? And molar mass we can calculate from the molecular formula. Clear? Now moving ahead, number second, we have to go for the volume. And we know that the volume of the gas, it does not have its own volume, and it is taking the volume of the container because it fills completely the entire container. So the volume of the container will be the volume of the gas. So, ठीक है ना? तो मैं यहाँ पे लिखूँगा volume of the gas is equal to the volume of the container as the gas fills the container completely, yeah, entirely. Now we have different units of, this is now important, we have different units of volume. We can measure volume in terms of liters, measure in terms of milliliters, we can measure in terms of decimeters, cubic decimeters. We can measure it in terms of cubic centimeters. We can measure it in terms of cubic meters, yes. So many units are there. And inke conversions hum padhenge yahan pe, wo aapko zarurat padhenge jab aap
आगे चलकर न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे, नीट जेई के लिए मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे। सो अगर यहाँ पे आपको याद रखना है, एंड मैं लिखूंगा 1 लीटर दैट इज ऑलवेज इक्वल टू 1 क्यूबिक डेसीमीटर, 1 लीटर हमेशा बराबर होता है 1 क्यूबिक डेसीमीटर, एंड 1 मिलीलीटर जो है दैट इज ऑलवेज इक्वल टू 1 क्यूबिक मीटर हैज बीन फाउंड। सो दीज टू रिलेशंस यू हैव टू कीप इट इन माइंड, ठीक है ना, व्हाइल यू आर गोइंग फॉर द यूनिट कन्वर्जेंस। 1 लीटर इज इक्वल टू 1 क्यूबिक डेसीमीटर एंड 1 मिलीलीटर इज इक्वल टू 1 क्यूबिक सेंटीमीटर। नाउ लेट अस गो फॉर दिस कन्वर्जन। अगर मैं लिखूंगा 1 लीटर इज इक्वल टू 1 क्यूबिक डेसीमीटर, ठीक है, तो अगर मैं बताऊंगा यहां पे 1 डेसीमीटर जो है वो बराबर होता है 10^-1 मीटर, ठीक है, तो मैं लिखूंगा 1 लीटर इज इक्वल टू 1 क्यूबिक डेसीमीटर, मैं लिखूंगा यहां पे 1 डेसीमीटर के बदले 10^-1 मीटर, मगर होल क्या है, क्यूब, सो इट वुड बी इक्वल टू 10^-3 क्यूबिक मीटर। सो मीन्स दैट 1 लीटर जो है वो हमें बराबर आएगा 10^-3 क्यूबिक मीटर्स। प्लीज दिस इज एन इम्पॉर्टेंट यूनिट कन्वर्जन, कीप दोज इन माइंड। ऑनली थिंग इज यू शुड नो, यू शुड कीप दीज टू रिलेशंस इन माइंड एंड देन यू कैन डिराइव दीज यूनिट्स। सो 1 लीटर इज इक्वल टू 10^-3 क्यूबिक मीटर्स, या हम ऐसे भी कह सकते हैं, अगर मैं इसको लिखूंगा 1 लीटर इज इक्वल टू 1 × 10^, ऐसे लिखूंगा मैं 10^-3 × 1 क्यूबिक मीटर, तो 10^-3 में यहां पे लाऊंगा, इट विल बी 1/10^-3 लीटर इज इक्वल टू 1 क्यूबिक मीटर, या ये ऊपर जाएगा तो मैं लिखूंगा 1 क्यूबिक मीटर इज इक्वल टू 10^-3 लीटर, ठीक है। सो दैट वुड बी अवर रिलेशनशिप। अगर हम ये मैंने यही से कन्वर्ट, आप यहां पे ही इसको कन्वर्ट कर सकते हो, लेकिन फॉर अंडरस्टैंडिंग यू कैन गो फॉर दिस मैथमेटिकल थिंग। सो यहां पे 1 क्यूबिक मीटर आपको आएगा 10^-3 लीटर्स, तो इसका मतलब है आप लिख सकते हो 1 लीटर इज इक्वल टू 1 क्यूबिक डेसीमीटर इज इक्वल टू 10^-3 क्यूबिक मीटर्स, तो ऐसे भी आप रिलेशन लिख सकते हो, क्लियर। तो अब आपको मालूम है 1 ml इज इक्वल टू 1 क्यूबिक सेंटीमीटर, सो कन्वर्ट इट इनटू मीटर्स, यू कैन राइट 1, आपको पता है 1 सेंटीमीटर जो है वो बराबर होता है 10^-2 मीटर्स, है ना, तो 1 सेंटीमीटर के बजाय आप लिखोगे 10^-2 मीटर्स का क्यूब, इट विल बी 10^-6 क्यूबिक मीटर्स, सो 1 ml इज इक्वल टू 10^-6 क्यूबिक मीटर्स। सो नाउ इफ यू आर कन्वर्टिंग इट इनटू डेसीमीटर्स, सो व्हाट यू कैन गो फॉर, यू कैन गो फॉर 10^-6, आपको पता है 1 मीटर जो है, ठीक है, 1 मीटर जो है, ठीक है, दैट इज इक्वल टू 10 डेसीमीटर्स, ठीक है, 1 मीटर इज इक्वल टू 10 डेसीमीटर। सो मैं यहां पे क्या लिखूंगा, सो 1 मीटर के बदले लिखूंगा मैं 10 डेसीमीटर्स, मगर होल रेजर पावर हमारे पास यहां पे क्या है, 3, ठीक है ना, सो मैं आई विल राइट डाउन हियर 10^-6 × 10^3 decimeters, that would be equal to 10^3 cubic decimeter. So 1 ml will be equal to 10^3 cubic decimeters. Clear? So that means अगर आपको यहां पर लिखना है, आप लिखोगे 1 ml is equal to 10^-6 cubic meters, ठीक है, is equal to 10^3 cubic decimeters, is this. So these are the unit conversions. These you have to keep it in mind. Okay. So now we will move ahead. We will go for pressure. So अभी हमने कहा pressure क्या है? तो pressure it is the फोर्स एक्सर्टेड बाय द मॉलिक्यूल्स ऑफ अ गैस व्हेन दे कोलाइड विद द वॉल्स ऑफ द कंटेनर, ठीक है, तो आपको पता है जो ये प्रेशर है, सो प्रेशर और एक पॉइंट, एक तो है प्रेशर क्या है, तो दूसरा पॉइंट यहां पे ये है कि प्रेशर दिस द गैस एक्सर्ट्स द प्रेशर यूनिफॉर्मली इन ऑल डायरेक्शंस,
सो यहाँ पे प्रेशर जो है इट इज इक्वल टू फोर्स बाय एरिया, ठीक है। सो फोर्स को अगर मैं न्यूटन लूंगा तो एरिया को मैं लूंगा मीटर स्क्वायर, सो न्यूटन मीटर स्क्वायर विल बी द एसआई यूनिट ऑफ प्रेशर। सो व्हाट इज द एसआई यूनिट ऑफ प्रेशर, इट इज न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, एंड इसी न्यूटन पर मीटर स्क्वायर को हम पास्कल कहते हैं, पीए, ठीक है। दैट मीन्स वन पास्कल जो होता है वो बराबर होता है वन न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। सो यहां पे दो चीजें आपको लिखनी है, यहां पे प्रेशर के बारे में, प्रेशर ऑफ अ गैस इज ड्यू टू द कोलिजन ऑफ द गैस मॉलिक्यूल्स ऑन द वॉल्स ऑफ द कंटेनर। नंबर सेकंड, द प्रेशर ऑफ द गैस इज एक्सर्टेड यूनिफॉर्मली इन ऑल डायरेक्शंस बिकॉज होल ऑफ द कंटेनर इज ऑक्यूपाइड यूनिफॉर्मली बाय द गैस मॉलिक्यूल्स, ठीक है। सो दैट वुड बी द पॉइंट रिगार्डिंग द प्रेशर। अब यहां पे आपने सुना होगा कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर इज वी आर टेकिंग द यूनिट ऑफ द प्रेशर इन एटमॉस्फेयर आल्सो, एटीएम। सो व्हाट इज वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर, और हमेशा हम लिखते रहते हैं कि वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर इज इक्वल टू 760 mm ऑफ मर्करी। मीन्स दैट द प्रेशर ऑफ अ गैस, एक्चुअली दिस एटमॉस्फेयर कम्स फ्रॉम द एटमॉस्फेरिक प्रेशर, दिस एटमॉस्फेरिक ब्लैंकेट ऑफ एयर सराउंडिंग द अर्थ that is creating its own pressure on the surface of the earth, and that pressure exerted by the gaseous envelope surrounding the earth, that is known as the atmospheric pressure, and that atmospheric pressure we are measuring in terms of atmospheres. So hamesha hum likhte rehte hain ki ek atmosphere hamare paas hota hai 760 mm of mercury, meaning that jo ye pressure hum measure karte hain, we measure in terms of the length 760 mm, millimeters. What is that? What? Where from it comes? ये क्यों होता है equivalent to the length? How we are measuring it in terms of the length? So इसके लिए आपको 12th में आपने hydrostatics, hydrodynamics में पढ़ा होगा Torsley's theorem. वहां पे हम ये clear करते हैं. थोड़ा बहुत मैं यहाँ पे बताऊंगा आपको उस बारे में. तो ऐसा unit of pressure is newton per meter square, that is pascal, and one pascal is equal to 1 meter per meter square. Now क्या होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, लेट सपोज टॉर्सलीज ने कैसे इसको वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर को कैलकुलेट किया, इसने एक ट्रफ लिया, कंटेनर लिया, और इसमें इसने मर्करी फिलअप किया, क्लियर, एंड अप टू द ब्रिम ए फिलअप है, एंड नाउ इट इज एक्सपोज टू द एटमॉस्फेयर, मीन्स दैट वट एवर द प्रेशर हियर ऑफ द गैसेज ऑफ द एयर विल बी ऑन द surface of this mercury trough, that will be the atmospheric pressure, and that will be one atmosphere. From defined करेंगे इसको कैसे one atmosphere हो जाएगा, that will be an atmospheric pressure. Now let us suppose, now it is applying the pressure on the surface of the mercury trough. Now suppose इसने क्या किया, इसके बाद इसने एक कॉलम लिया, इन्वर्टेड ट्यूब लिया, इस ट्यूब में इसने फिल किया मर्करी, ठीक है, अप टू द टॉप, और उसके बाद इस ट्यूब को इसने इन्वर्ट किया और डिप किया इनटू द मर्करी, इनटू द ट्रफ ऑफ द मर्करी, ठीक है। तो इसमें इसने डिप किया इसको, सो जब इसने अप टू द ब्रिम पे मर्करी भरा हुआ था, अब इसने यहां पे इसको लाया इन्वर्टेड, इसने इसको इन्वर्ट किया और यहां पे रखा, तो व्हाट ही फाउंड is that the mercury in the mercury column starts lowering down, and it is achieving a definite height from the surface of the mercury trough. ठीक, तो पूरा का पूरा एक खाली नहीं होता है, लेकिन यहां तक के filled रहता है और यहां तक के खाली रहता है, means that mercury drop होता है यहां तक इस level तक, जब ये यहां तक इस लेवल तक, इसका मतलब है यहां से जो प्रेशर अप्लाई होता है, ठीक है ना, दैट इज इक्वल टू द दैट कीप्स दिस मर्करी इन द मर्करी कॉलम, सो दैट इज व्हाई द हाइट इन द मर्करी कॉलम रिप्रेजेंट इज द एटमॉस्फेरिक प्रेशर एक्चुअली, क्लियर, एंड दैट हाइट ऑफ द मर्करी कॉलम इज कमिंग आउट टू बी 760 mm, या हम जिसको कहते हैं 76 cm, या हम जिसको कहते हैं 0.76 m, ऐसे भी कहेंगे। सो दैट हाइट ऑफ द मर्करी कॉलम
in the inverted mercury tube measures the atmospheric pressure. ठीक है, मैं आपको ऐसे बताऊं. Let us suppose आपको पता है कि प्रेशर जो है that is equivalent to force per unit area by length. Now let us suppose this tube is having an area of cross sectional area A. ठीक है, and let us suppose the mercury in this mercury column up to this height there up to the height h is m. M is the mass of the mercury in the mercury column. And now this now here the pressure is applied in this direction. ठीक है, and that is maintaining the height h here. This mercury in this mercury column will be having a downward force. Will be having a force acting downward that will be equal to the weight of the mercury in the mercury column that will be equal to mg. So main likh sakta hu na, then p is equal to force ke jagah mass into g divided by area of cross section is a. theek hai, it will become like this way, while g is the acceleration due to gravity and m is the mass of the mercury in the mercury column at a height h. clear? Now we know that density of the mercury, ठीक है, इज इक्वल टू मास पर यूनिट वॉल्यूम. ठीक है, या मैं ऐसे लिख सकता हूं कि मास किसके बराबर आएगा हमें, डेंसिटी इनटू वॉल्यूम. क्लियर, या मैं ऐसे भी इसको लिख सकता हूं कि डेंसिटी, ये जो वॉल्यूम है इसको मैं लिख सकता हूं ना एरिया इनटू हाइट, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ऑफ दिस कॉलम मर्करी कॉलम मल्टीप्लाइड बाय द हाइट दैट विल गिव द वॉल्यूम ऑफ द मर्करी इन द मर्करी कॉलम अप टू द हाइट एच. ठीक है ना, सो वॉल्यूम is equivalent to area into height. So substitute the value of mass in the equation, comma we get p is equal to mass ke jagah main kya likhunga, rho a into h into g divided by a. This a and a will go, so p becomes equal to rho g h. That means this pressure, theek hai na, it has having a direct relationship with the height of the mercury in the mercury column. Greater the height of the mercury in the mercury column above the surface of the mercury in the trough, greater will be the pressure. ठीक है ना, so that is how we are measuring this pressure, atmospheric pressure in terms of the height in terms of the height of the mercury in the inverted mercury column. क्लियर, so यहां पे हमें एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है सर, अगर हम डिफरेंट ट्यूब लेंगे विच इज हैविंग अ डिफरेंट एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, ज्यादा बड़ा होगा छोटा होगा तो क्या वो असर डालेगा, क्या ये हाइट इंक्रीज या डिक्रीज होगी, नहीं, बिकॉज दिस प्रेशर इज डिपेंडेंट ऑन द रो जी एच, इट इज इंडिपेंडेंट ऑन द एरिया ऑफ द क्रॉस सेक्शन ऑफ द मर्करी कॉलम. अगर ये बड़ा होगा या ब्रॉडर, बिगर होगा, ब्रॉडर होगा, इसका डायमीटर ज्यादा होगा या कम होगा, that will not affect the height of the mercury in the mercury column. Clear? The height will remain 76 centimeters or 760 mm. Clear? Now agar hum yahan pe batayenge what is now the atmospheric pressure, hum kahenge one atmospheric pressure is actually the pressure exerted by height kya hai, 76 mm of mercury with an having a standard acceleration due to gravity of 9.8 meters per second square with a density of mercury equivalent to density of mercury would be 13.6 grams per cubic centimeter. theek hai, that would be the definition of the one atmosphere. theek hai, now ye one atmosphere aur pascal hum kaise link up karenge, ek atmosphere kitne pascals ka barabar hoga wo hum kahenge. तो अगर हम देखेंगे यहां पे, मुझे पता है P इज इक्वल टू रो जी एच. ठीक है, तो वन एटमॉस्फेयर मैं कहूंगा दैट विल बी रो, रो विल बी 13.6 इंटू 13.6 ग्राम्स पर क्यूबिक सेंटीमीटर इंटू 9.81 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर इंटू हाइट. हाइट क्या है हमारी, मीटर्स में हम लेंगे 0.76 मीटर्स, लेकिन यहाँ पे है ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर, इसका मतलब है इसको हमें चेंज करना है एसआई यूनिट में, दैट मीन्स किलोग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर पर क्यूबिक मीटर में. तो मैं लिखूंगा 13.6 इंटू ग्राम्स को किलोग्राम्स में कन्वर्ट करना, 10^-3 किलोग्राम्स, क्यूबिक सेंटीमीटर को मीटर्स में इट विल बी 10^-2
मीटर्स लेकिन पर क्यूब इंटू 9.8 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर इंटू 0.76 मीटर्स इट वुड बी इक्वल टू 13.6 इंटू इट वुड बी 326 ये ऊपर जाएगा इट वुड बी प्लस सिक्स से माइनस थ्री निकलेगा तो इट वुड बी +3 किलोग्राम पर क्यूब पर सॉरी यहां पे आएगा क्यूबिक मीटर ऊपर जाएगा तो पर क्यूबिक मीटर इंटू 9.8 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर इंटू 0.76 मीटर्स क्लियर ठीक है ना। आप जब हम इसको और इसको मल्टीप्लाई करेंगे यू आर गेटिंग 101.325 इंटू 10^3 किलोग्राम ठीक है क्यूबिक मीटर इंटू मीटर पर सेकेंड स्क्वायर इंटू मीटर ठीक है। सो इट वुड बी इसको हम ऐसे मैं ऐसे लिखूंगा ये पॉइंट मैं यहां पे लाऊंगा तो यहां पे +2 आएगा फिर से इट विल बी 1.01325 पॉइंट मैंने यहां पे लिया मैं यहां पे ये मीटर यहां पे लाऊंगा मैं लिखूंगा किलोग्राम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर इंटू अब यहां पे क्यूबिक मीटर है यहां पे मीटर है इसको मैं बिट सर सेम पावर सर एडेड इट विल बी -3 इट विल बी +1 इट विल बी एम स्क्वायर ठीक है। किलोग्राम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर इज द यूनिट ऑफ फोर्स दैट इज न्यूटन ठीक है। सो इट विल बी न्यूटन पर मीटर स्क्वायर और न्यूटन पर मीटर स्क्वायर ही तो पास्कल कहलाता है। सो इट मीन्स दैट इसका मतलब क्या है इसका मतलब है हमें यहां पे जो ये 1 एटमोस्फेयर है इट इज इक्वल टू 1.01325 इंटू 10^5 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर इसके बाद आप पास्कल भी देख सकते हैं। दिस इज द यूनिट कन्वर्जन नाउ यू कैन राइट दिस वे आप लिख सकते हो 1 एटमोस्फेयर इज इक्वल टू 760 mm ऑफ मर्करी दैट वुड बी इक्वल टू 76 cm that would be equivalent to 0.76 meters that would be equivalent to 1.01325 into 10^5 newton per meter square or pascal theek hai। aur ek unit bhi yahan pe hai that is torr theek hai to yahan pe yaad rakhna 1 torr is equal to 1 mm of hg theek hai to iska matlab hai agar main yahan pe इट इज 760 mm ऑफ एच जी सो दैट वुड बी दैट मीन्स हम कह सकते हैं कि 1 एटमोस्फियर इज इक्वल टू 760 torr। और एक यूनिट भी है बार ठीक है तो 1 एटमोस्फियर इज इक्वल टू 0.987 bars दैट इज अनदर यूनिट एंड दिस वे वी हैव फिनिश्ड दिस प्रेशर ऑल्सो नाउ वी आर गोइंग फॉर द टेम्परेचर लास्ट वन टेम्परेचर। जब हम टेम्परेचर की बात करते हैं तो हम टेम्परेचर को बताते हैं जब हम इसको डिफाइन करते हैं हम कहते हैं कि कोई बॉडी कितनी हॉट है हम इसको मेजर करते हैं इन टर्म्स ऑफ द हॉटनेस ऑफ अ बॉडी कि जितनी बॉडी हॉट होगी उतना ही उसका टेम्परेचर ज्यादा होगा जितनी बॉडी कोल्ड होगी उतना ही टेम्परेचर उसका डाउन होगा। सो पहला पॉइंट इट मेजर्स द डिग्री ऑफ हॉटनेस ऑफ अ बॉडी तो क्या ये मेजर करता है इट मेजर्स द डिग्री ऑफ हॉटनेस ऑफ ए बॉडी कि बॉडी कितनी हॉट है क्लियर। तो दूसरा पॉइंट हम इसको एक्चुअली नापते कैसे है ठीक है इसको हम मेजर आउट कैसे करते हैं लेट अस सपोज मैं आपको ऐसे अंडरस्टैंड करूंगा लेट अस सपोज हमारे पास कोई बॉडी है लेट अस सपोज वी हैव लेट अस सपोज इट वुड बी अ सॉलिड इट वुड बी अ लिक्विड और अ गैस सो हम गैस से यहाँ पे डील करते हैं तो लेट अस सपोज इट इज अ गैस ठीक है एंड दिस गैस वुड बी एट ए पर्टिकुलर टेम्परेचर ठीक है। अब बात हम यहाँ पे ये करते हैं कि ये टेम्परेचर को हम कैसे नापते हैं एक्चुअली ठीक है। सो व्हेन आई एम चेंजिंग द टेम्परेचर ऑफ दिस बॉडी ठीक है लेट अस सपोज आई एम चेंजिंग द टेम्परेचर बाय अप्लाइंग द हीट और बाय रिमूविंग द हीट फ्रॉम द बॉडी सो द टेम्परेचर विल चेंज। सो अब ये जो टेम्परेचर हम चेंज कर रहे हैं मैंने यहाँ पे टेम्परेचर चेंज किया या लेट अस सपोज मैंने इंक्रीज या डिक्रीज किया सो व्हाट दिस चेंज विल प्रोड्यूस
what this change will produce the effect on the other measurable properties of this body that will decide, that will measure its temperature. ठीक है, जैसे कि expansion of objects, हम मैं example के तौर पर कहूंगा, मतलब जब भी हम temperature को increase करते हैं, there occurs an expansion of the objects. Clear? For example, solid को हम heat up करते हैं, there will occur an expansion. अगर आपके पास gas हो, there will occur an expansion. Clear? So there occurs an expansion of objects when means that this measurable property is getting changed. There occurs if we have an object and that object is undergoing expansion when and there is increase in the temperature. ठीक है, so that way we are measuring the temperature. So the measurement of the temperature is done by its effect, by the effect its change will produce on the other measurable properties of a substance, like the expansion of object. जैसे कि मैं आपको बताऊंगा कि commonly अगर हम देखेंगे, अगर जो ये टेम्परेचर है ये हम नापते हैं बाय मीन्स ऑफ एन इंस्ट्रूमेंट, दैट इंस्ट्रूमेंट इज नोन एज थर्मोमीटर, है ना, उस इंस्ट्रूमेंट को हम क्या कहते हैं, थर्मोमीटर. और ये जो थर्मोमीटर है ये एक ग्लास ट्यूब है, और इस ग्लास ट्यूब में हम फिल अप करते हैं मर्करी को, ठीक है, यहाँ पे नीचे. एंड देन व्हेन वी आर चेंजिंग द टेम्परेचर, इफ द टेम्परेचर इज इंक्रीज्ड, व्हाट इज हैपनिंग, this mercury in this mercury column is undergoing expansion, and that expansion of the mercury in the mercury column measures actually the temperature. Clear? तो इस तरह से हम thermo ये temperature को नापते हैं. तो यहाँ पे मेरा दूसरा point जो बनेगा, it is measured by the effect its change produces on the measurable properties of a substance, like expansion of objects. ठीक है, so it is measured by the effect its change produces on the measurable properties of a substance, like expansion of the object. जैसे कि expansion of objects होता है जब हम temperature को increase करते हैं, and that way we are measuring actually that expansion of the objects actually measures the temperature. ठीक है, so इसलिए so we are using a device for this, so which is a device, which is an instrument for measuring the temperature, that is thermometer. So thermometer measures the temperature of a body, of a substance. Clear? So thermometer से हम इसको measure करते हैं. Clear? So कैसे measure करते हैं? That is the expansion of the mercury in the mercury in the glass in the mercury column of a sealed glass tube. Clear? So now ये जो temperature है, what is its SI unit? ठीक है, बहुत सारे units हैं. We have degree centigrade also. We have Fahrenheit also, okay, and we have one more. We have Fahrenheit, and we have one more, that is Kelvin. The main scale, the thermodynamic scale of temperature, that is the Kelvin. So SI unit जो है of the SI unit of temperature जो है वो है Kelvin. So it is measured in terms of Kelvin, and that Kelvin is from the Kelvin scale of temperature. ठीक है, तो अगर हम यहाँ पे एक मैं एक relation दूंगा, so it is noted by capital K. So अगर आपको relation यहाँ पे हमें mainly focus करनी होगी degree centigrade और Kelvin scale, हालांकि हमें Fahrenheit scale के लिए भी correlation है, लेकिन हमें mainly focus करना है कि degree centigrade को हम कैसे Kelvin में change करेंगे, और कैसे Kelvin scale Kelvin को हम चेंज करेंगे इन टू डिग्री सेंटीग्रेड. सो दैट वे यू कैन गो फॉर टी केल्विन इज इक्वल टू टी डिग्री सेंटीग्रेड, आगे मैं पढ़ाऊंगा, प्लस 273. ठीक है, तो इस तरह से दिस इज अ रिलेशन बाय विच यू कैन चेंज अ डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर. इफ यू आर गिविंग द डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर, यू कैन कन्वर्ट दैट इन केल्विन स्केल ऑफ टेम्परेचर. क्लियर? फॉर एग्जाम्पल, इफ यू आर हैविंग अ टेम्परेचर ऑफ 25 डिग्री सेंटीग्रेड एंड यू हैव टू कन्वर्ट इट इन टू केल्विन, यू कैन राइट टी केल्विन, इसके बराबर होगा टी डिग्री सेंटीग्रेड इज 25 डिग्री सेंटीग्रेड प्लस आपको ऐड क्या करना है 273, एंड दैट विल बी योर 298 केल्विन. सो 25 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर इन सेल्सियस स्केल ऑफ टेम्परेचर इज इक्वल टू 298 केल्विन इन केल्विन स्केल ऑफ टेम्परेचर. क्लियर?
and that finishes our this measurable properties of the gases. And now इसके बाद हमें पढ़ना है कि how these measurable properties of the gases are showing an interrelationship, are interdependent on one another, and they that gives the formulation of the gas laws that we will deal in the next lecture. Thanks.